हाँ जी, तो स्वागत है जी साडा साडे चैनल ते। मेरी अज छोटी जी अनबॉक्सिंग आ ते जोड़ा स्पीकर है मैं ट्रैक्टर वास्ते नहीं मंगाया, ये टोचन दे विच जेह्ड़े गाने बजदे हैं उन्हां वास्ते मंगाया। बहुत वड्डा स्पीकर है ते देख ही सकदे हो। तो मेरा एक नवा चैनल भी आ रहा है, उन्होंने जाके सबसक्राइब कर दो। एक तो वधिया चैनल है, तो वैसे आ भी वधिया चैनल है बट एक तो गुड क्वालिटी का चैनल है वो। तो और मैं अगली वीडियो ते लिंक दे दूँगा, जाके कर दे सबसक्राइब। तो स्पीकर अपना टैब फोन MP3 ते PC नाल भी चल जाता है। तो और आप बड़िया चीज़ों नाल चला सकते हैं। ये रंग ने ताई कोडिंग है T11 तो बाकी मेड इन चाइना है। बाकी इत्थे फुल बैटरी ऑक्स ब्लूटूथ सब दिता हुआ है। रिकॉर्ड जा करते हैं फिर देखांगे। तो आ देख ही सकते हो तुसीं। तो इधर अपना आ जाता स्पीकर, तो आ जाता है अपना स्पीकर। तो दा पैक होंदा सीगा ते अपना स्पीकर आ जाता है। तो बहुत वधिया स्पीकर है जी, तुसीं देख ही सकते हो। तो होर भी इहदी क्वालिटी हैगी है। आपां नूं मिल जाता समान थोड़ा, बाकी खाली डब्बा है। ये अपन मैन्यूअल मिल जाता है पहला, तो पता नहीं चीन भाषा च लिखा, समझ भी नहीं आ गया। इधर इंग्लिश लिखा। तो चार्जिंग एदा 5 वोल्ट आ, USB ऑक्स आ, ते थर्ड अपना चिप आ। तो इत्थों अपना स्टार्ट हो जाता है। तो रेडियो वास्ते आ, ये कॉलिंग वास्ते, ये अपनी प्लस तो माइनस वॉल्यूम। तो बाकी और आपां इत्थे मिल जूगा एक लीड जी। तो मैनूं इहदा ऑक्स वाला जुगाड़ नहीं मिलिया, पता नहीं कित्थे इहदा ऑक्स वाला जुगाड़। तो पता नहीं इहदा ऑक्स वाला जुगाड़ जा कित्थे है, ना मैन्यूअल ते आ ना इच्चे हैगा ऑक्स वाला जुगाड़। वैसे स्टार्टिंग वाला पॉइंट हैगा ते लाइट दी हुई। बाकी रेडियो 5 बटन दिते हुए हैं, शायद इत्थे होगा ऑक्स वाला जुगाड़। हाँ जी इत्थे ही है। हाँ जी, तो इत्थे है ऑक्स वाला जुगाड़ इहदा। तो वेख ही सकदे हो तुसीं, ते तुहानूं दिखा दिन्ना मैं। खोल नहीं रहा। हाँ जी, तो वेख ही सकदे हो, बहुत वधिया है। चार्जिंग चिप ऑक्स सब है जुगाड़। तो बहुत वधिया स्पीकर है जी। तो स्पीकर की गुड क्वालिटी है, ना टुट सकता है। तो 2 स्पीकर लाए ने, वेख ही सकदे तुसीं। एक आ एक इधर है, तो बाकी उत्ते पड़दा है, नीचे बहुत स्मूथ है। तो वीडियो में लाइक कर दियो, तो शेयर कर दियो, तो फॉलो कर दियो। मेरे नवे चैनल भी सबसक्राइब कर दियो। तो थैंक यू।